चीन सीमा में सेना सहित स्थानीय लोगों ने हर्षोल्लास से मनाया रंगों का पर्व होली। दारमा और ब्यास घाटी के चीन सीमा में आईटीबीपी के जवानों ने बड़े धूमधाम से स्थानीय लोगों के साथ होली मनाई। ब्यास घाटी की चीन सीमा के अंतिम चौकी नाबिडांग 13,925 फुट में 7वीं वाहिनी आईटीबीपी के पोस्ट कमांडर इंस्पेक्टर जीडी बीरबल सिंह और जवानों ने एक दूसरे को गुलाल लगाकर होली की शुभकामनाएं दी। 7वीं वाहिनी आईटीबीपी के गुंजी पोस्ट इंचार्ज डीसी तपस नियोगी ने अपने जवान और स्थानीय लोगों के साथ होली के मंगल गीत और हिंदी गीत के साथ मस्ती करते हुए एक दूसरे को गुलाल लगाकर शुभकामनाएं दी। गुंजी में ही 11वीं वाहिनी एसएसबी डीडी हाट के गुंजी पोस्ट इंचार्ज इंस्पेक्टर अनूप रावत ने अपने जवानों के साथ एक दूसरे को मिष्ठान वितरित करते हुए धूमधाम से होली मनाई। उधर दारमा घाटी के चीन सीमा के ढाकर में 11,000 फुट पर 36वीं वाहिनी आईटीबीपी लोहाघाट के पोस्ट कमांडर डीसी जीडी राजकुमार बोहरा के नेतृत्व में जवानों ने एक दूसरे को गुलाल लगाकर शुभकामनाएं देते हुए धूमधाम से होली मनाई। निचली घाटी में जोलजीबी में महिला पुरुषों ने होली धूमधाम से मनाई। धारचूला में रंग समाज, अनवाल समुदाय और नेपाल धारचूला के सोखा समाज के द्वारा लोगों ने समूह में घर घर जाकर शुभकामनाएं देते हुए धूमधाम से होली का पर्व मनाया। विजेता महिलाओं को पुरस्कार किए गए वितरित। सेरा में महिलाओं के लिए विभिन्न कार्यक्रम किए गए आयोजित। सेरा में सीमांत डेवलपमेंट सोसाइटी के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर महिलाओं के लिए रस्साकस्सी सहित अन्य कार्यक्रमों का आयोजन किया गया था, जिसमें सेरा की टीम विजेता बनी। प्रतियोगिताओं में क्षेत्र की 15 टीमों ने प्रतिभाग किया। गुरुवार को सीमांत डेवलपमेंट सोसाइटी के अध्यक्ष हुकुम सिंह धामी के द्वारा विजेताओं को पुरस्कार वितरित किया गया। उन्होंने कहा कि इस तरह के कार्यक्रम समय समय पर क्षेत्र में आयोजित कराए जाते हैं। शिक्षा, स्वास्थ्य, जन जागरूकता, नशा उन्मूलन, महिला उत्थान एवं जड़ी बूटी संवर्धन के लिए भी संस्था के द्वारा कार्य किए जा रहे हैं। इस मौके पर महिलाओं ने सभी प्रकार के नशे को समाप्त करने के लिए संकल्प भी लिया। मल्ली बाजार में सुरक्षा निर्माण कार्य शुरू, लोगों को मिली राहत। बरसात से पूर्व काम पूरा होने की स्थानीय लोगों ने जताई उम्मीद। आपदाग्रस्त एल्धारा से पिछले वर्ष 29 जुलाई को भारी भूस्खलन और बोल्डर मल्ली बाजार में आने से 6 परिवारों के आवासीय भवन पूरी तरह से जमींदोज हो गए थे। दर्जनों घरों में मलबा घुस जाने से प्रशासन के द्वारा लोगों को सुरक्षित स्थानों पर भेजा गया था। मुख्यमंत्री की घोषणा के अनुसार 20 करोड़ की लागत से मल्ली बाजार से एल्धारा तक सुरक्षा निर्माण कार्य किया जाना है। अरुण कंस्ट्रक्शन कंपनी के द्वारा गुरुवार से मल्ली बाजार में बड़े बोल्डर को तोड़ने का कार्य शुरू करते हुए सुरक्षा निर्माण का कार्य शुरू कर दिया गया है। स्थानीय आपदा पीड़ित ओपी वर्मा ने बताया कि कार्य शुरू होने से लोगों को राहत मिली है। उन्होंने उम्मीद जताई कि बरसात से पूर्व एल्धारा क्षेत्र में निर्माण कार्य पूरा हो जाएगा, जिससे लोगों को राहत मिलेगी। महिला दिवस पर क्षेत्र में विभिन्न कार्यक्रमों की रही धूम। उत्कृष्ट कार्य करने वाली महिलाओं को किया गया सम्मानित। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर जोलजीबी में सामाजिक कार्यकर्ता लीला बंगन्याल के नेतृत्व में कार्यक्रम आयोजित हुए। धारचूला में सिन्याखोला व छाना की महिला समूह के द्वारा विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए गए। इस दौरान आयोजित कार्यक्रमों में उत्कृष्ट कार्य करने वाली महिलाओं को सम्मानित भी किया गया। भारत में महिलाओं को एक ही दिन क्यों सम्मान दिया जाना चाहिए? हमें औरतों को हर दिन सम्मान मिले, क्योंकि वो माँ भी है, बहन भी है, किसी की पत्नी भी है, किसी की बेटी भी है। लेकिन अभी भी हमारे देश में औरतों को फिर भी कई जगह ऐसा होता है कि प्रताड़ित किया जाता है। महिलाएं, क्योंकि इसके लिए महिलाएं जागरूक नहीं हैं। अब वो घर की 4 दीवारी में ही कैद बनकर रह जाती हैं। तो हम चाहते हैं कि हम उनको एक संदेश देना चाहते हैं कि आप लोग अपने हक अधिकार के लिए लड़िए, क्योंकि जब तक हम चुप रहेंगे तब तक हम पर अत्याचार होते रहेंगे। रूप होते हैं, माँ के रूप में, बहन के रूप में, बेटी के रूप में और बहू के रूप में,
माता के रूप में और दादी के रूप में, प्रेमिका के रूप में, दोस्त के रूप में, सखा के रूप में, बहुत सारी रूपें हैं। जिस तरह से एक महिला के अंदर ममता का रूप है, उसी तरह से भारत सरकार और राज्य सरकार द्वारा बहुत सारी योजनाएं भी महिलाओं के द्वारा महिलाओं की सुरक्षा के लिए, महिलाओं के अधिकार के लिए आयोजन किया गया है और आदेशित भी किया गया है और लागू भी हुआ है। इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट ने भी महिलाओं के अधिकार के लिए बहुत सारे कानून लागू किए हैं, लेकिन हम महिलाएं बिना जागरूकता के और बिना इस कानून को जाने अपने अधिकार का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। और इसीलिए हमारा उद्देश्य ये था कि एक मंच में विभिन्न क्षेत्र की महिलाओं को लाकर उनको जागरूक करना और अपने अधिकार के बारे में कहना। संविधान भी यही कहता है, महिला का अधिकार प्रथम अधिकार है। क्या उद्देश्य क्या था? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाने का मुख्य उद्देश्य यही था कि महिलाओं को जागरूक करें और हर पुरुष या हर समाज के हर वर्ग महिलाओं का इज्जत करें। महिलाएं हर रूप में, हर पुरुष के साथ महिलाएं जुड़े होते हैं, कोई माँ के रूप में, कोई बहन के रूप में, कोई पत्नी के रूप में और कोई प्रेमिका के रूप में, तो कोई सखा के रूप में। तो इस प्रकार से जब हम महिलाओं से जुड़े हैं तो महिलाएं जब आगे बढ़ेंगे, महिलाएं जब आगे बढ़ेंगे तभी समाज का उत्थान होगा और समाज भी आगे बढ़ेगा। इसलिए आप सबसे अनुरोध है कि महिलाओं को सम्मान करें, महिलाओं को अपनी अधिकार के बारे में अवगत कराएं और हर जगह महिलाओं का सम्मान होना चाहिए।